हे गाइस, मेरा मैंने अभी नॉब देखे नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे Redmi 9 प्राइम के बारे में। गाइस आज का हमारा टॉपिक है कीबोर्ड साउंड सेटिंग्स, हाउ टू इनेबल एंड डिसेबल कीबोर्ड साउंड। तो गाइस कैसे अपने फोन में देखिए आप कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल कर पाएंगे, तो इस वीडियो में हम सब जानेंगे। तो गाइस वीडियो को आखिरी देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो गाइस बिना डिमोस कर यह वीडियो स्टार्ट करते तो आप अपने फोन में देखिए सेटिंग्स में जाइएगा एंड यहाँ पे आप आइए देखिए एडिशनल सेटिंग्स ऑप्शन पे। एंड यहाँ पे आपको देखिए सेकंड ऑप्शन दिया आता है लैंग्वेज एंड इनपुट वाला, तो क्लिक करिएगा। एंड यहाँ पे आपको देखिए मैनेज कीबोर्ड पे क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे आपको देखिए फर्स्ट ऑप्शन दिया आता है जीबोर्ड वाला, तो क्लिक करिएगा। एंड यहाँ पे आपको देखिए सेकंड ऑप्शन दिया आता है प्रेफरेंसेस वाला, तो क्लिक करिएगा। एंड यहाँ पे आपको नीचे में देखिए साउंड ऑन कीपैड ओपन दिया आता है, तो आप इसे ऑन करिएगा। तो गाइस जैसा आप इसे ऑन करेंगे तो आपके फोन में कीबोर्ड साउंड इनेबल हो जाता है। एंड यहाँ से देखिए आप अपने फोन में कीबोर्ड के वॉल्यूम को कंट्रोल कर पाते इजी तरीके से। अगर आप अपने फोन में देखिए कीबोर्ड साउंड को डिसेबल करना चाहते तो इस स्टेप पे देखिए आप अपने फोन में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल भी कर पाते। तो इस स्टेप पे देखिए आप अपने फोन में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल कर पाते। तो गाइस यह था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।